अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में गंदम की कटाई जारी है। अभी आप देख सकते हैं कि ये हार्वेस्टर गंदम काट रही है। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। ये गंदम की कटाई हो रही है। ये पंजाब के ज़िला चिन्योट का इलाका है। गंदम पूरी तरह पक चुकी है।